औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो क्या हाल चाल है? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो अल्लाह के बरकत नाम से आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। जैसा कि माशाल्लाह आप सब लोग जानते हैं कि रमज़ान का महीना जो है वो ख़त्म हो चुका है। अल्लाह ताला हम सब की तमाम इबादतें और तुम्हारे रोज़े जो हैं वो कबूल फरमाए। तो आज मैं आपके लिए एक बड़ी ही ख़ास रेसिपी लेकर आए हैं। जैसा कि रमज़ान में हमारे पास बच जाने वाला है जो वो है बेसन और चिकन था, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके लिए एक मज़ेदार सी रेसिपी बना दी जाए। तो जैसा कि आप जानते हैं कि चिकन इस वक्त मार्केट में बहुत ज़्यादा महंगा है, तो मैंने सोचा कम चिकन के साथ आपके साथ एक ये बहुत ही शानदार रेसिपी जो है मैं शेयर करूंगा। आपने वीडियो को एंड तक देखना है, इसको स्किप नहीं करना। तो आए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने 3 से 4 दरमियाने साइज़ के प्याज ले लिए, उनको चॉप कर लिया। अब हम इसमें बिल्कुल क्यूब्स में कटा हुआ छोटा छोटा तकरीबन हाफ़ के-जी के करीब मैंने चिकन इसमें ऐड कर दिया। इसमें मैं थोड़ा सा ज़ीरा साबुत ऐड करूँगा। तो ये रेसिपी बड़ी ही आसानी से बन जाने वाली रेसिपी है। उसके बाद मैं इसमें जो है वो लहसुन पाउडर शामिल करूँगा। उसके बाद मैं इसमें जो है धनिया पाउडर और उसके बाद हल्दी पाउडर इसमें शामिल करूँगा और कुटी हुई लाल मिर्च शामिल कर दूँगा इसमें। उसके बाद इसमें हस्बे ज़ायक़ा मैं नमक ऐड करूँगा। तो ये बिल्कुल इजीली तैयार होने वाली ये रेसिपी है। उसके बाद थोड़ा सा क्रैश करके हाथों के साथ खुश्क धनिया और थोड़ी सी दड़ा मिर्च इसमें ऐड कर दूँगा। उसके बाद मैं इसमें 1 कप के करीब बेसन ऐड कर दूँगा। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो अब हम इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो आपने पहले इनको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। तो ये देखें, अब हम इसमें अदरक का पेस्ट भी शामिल करेंगे। उसके बाद कटी हुई हरी मिर्चें भी इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें दही जो है वो ऐड करेंगे। दही में इसको जो है वो मैदा जो है दही के साथ इसको तैयार करेंगे, इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और जो है पुदीने के थोड़े से पत्ते भी ऐड करेंगे कटे हुए। तो अब हम इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। इसमें एक दही का भी बड़ा ज़बरदस्त सा जो टेक्सचर है वो भी आएगा। तो ये देखें, हमने इस तरीके से अपने पकौड़ों का मैदा तैयार कर लेना है। इसमें अब जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है मेथी, जो है कसूरी मेथी, वो हमने इसमें आधा चम्मच के करीब ऐड करनी है। अब हम इसके जो है वो जो इनको फ्राई करेंगे इस तरीके से। ये देखें, बड़े ज़बरदस्त हमारा जो हमने मसाला जो है वो बनकर तैयार है। अब हम फ्राई कर लेंगे इन पकौड़ों को। ये देखें माशाल्लाह ऑयल जो है वो अच्छी तरह से गर्म हो चुका था, मैंने इस तरीके से इनमें ऐड कर दिया। अब हम इनकी साइड एक तरफ से पका लेंगे अच्छी तरह, तो इनकी साइड जो है वो चेंज कर देंगे। तो ये देखें माशाल्लाह एक साइड से ऑलमोस्ट जो है ये कुक हो चुके हैं। इनका पर बड़ा ही ज़बरदस्त सुनहरी गोल्डन सा कलर जो है वो आ चुका है। तो ये देखें माशाल्लाह। और इस तरह अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करें। तो ये देखें, ये हमारे चिकन पकौड़े बनकर तैयार हो चुके हैं। ये बड़ी ही ईजी आसान रेसिपी है। ये आप जो गर्मियों में भी दोपहर के वक्त आप लोग बना कर खाएँ, इंशाल्लाह लंच में आपको ये बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। तो ये देखें माशाल्लाह इनकी फ़ाइनल लुक। तो ये देखें, आप लोग इनको सॉस के साथ या रायते के साथ इनको एंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही जल्द बन जाने वाली ये रेसिपी है। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है और मुझे फ़ीडबैक भी ज़रूर देना है। आपका फ़ीडबैक हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम होता है, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और हम आपके लिए नई से नई आइडियाज़ और वीडियोज़ लेकर आते हैं। तो ये देखें, इनकी फ़ाइनल लुक देखें माशाल्लाह। इनका टेस्ट अगर आप एक बार बनाएंगे तो आप यकीन माने दूसरे पकौड़े तमाम भूल जाएंगे। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है और मुझे आपने ज़रूर फीडबैक देना है। तो ये देखें माशाल्लाह, ये आप इस सॉस के साथ भी खा सकते हैं और रायते के साथ भी। तो आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।